अस्सलामुअलैकुम क्लास, इट्स आवर इंग्लिश लेक्चर। सो ओपन योर बुक, पेज नंबर 22 आज करेंगे। आज हमारी एक्टिविटी है मैच द बिगनिंग साउंड। अब हमारे पास कुछ अल्फ़ाबेट्स हैं और कुछ पिक्चर्स दी गई हैं। उन्होंने बोला है कि जो अल्फ़ाबेट है उनको इनके साउंड के साथ मैच करें। अब जैसे फर्स्ट लेटर है ए, तो ए के हम साउंड देखेंगे कि कौन सी पिक्चर में आता है। जैसा कि पहला है हॉर्स, हॉर्स में तो ए का साउंड नहीं ना आ रहा, तो हम इसको देखेंगे कि कौन सा पिक्चर है जिसमें ए का साउंड आ रहा है। एप्पल, ए आ एप्पल, तो इसको इसके साथ मैच कर देंगे। नेक्स्ट है बी, बी का क्या बनता है फ्रेंड? बी बा बेल। इसी तरह आप सी को मैच करेंगे, डी को, एफ का देख लेते हैं। एफ का फ्रेंड कौन सा है यहाँ पर? एफ फ्लैग। ओके स्टूडेंट, बाकी भी आपने इसको ऐसे ही करने हैं। अब नेक्स्ट पेज की एक्टिविटी देखते हैं। अब नेक्स्ट पेज पे आपकी एक्टिविटी है फिलिंग द ब्लैंक्स। आपको वर्ड्स दिए गए हैं और इनमें ब्लैंक्स छोड़ी गई हैं, आपने इनको फिल करना है। अब ए के बाद कौन सा वर्ड आता है? बी। ए के बाद कौन सा अल्फ़ाबेट आएगा? बी। बी के बाद कौन सा आएगा? सी। उसके बाद डी, फिर क्या आएगा? ई, एफ, जी, एच। इसी तरह आपने इसको सॉल्व करना है। और नीचे है मैच द सीक्वेंस, मतलब कि अल्फ़ाबेट्स जो हमारे जिस सीक्वेंस से आ रहे हैं हमें उसको मैच करना है। फर्स्ट पे क्या आता है? ए के बाद क्या आएगा? बी। बी के बाद सी के बाद क्या आएगा? डी, फिर क्या आएगा? ई, एफ, जी एंड एच। आपने इसको अच्छे से ऐसे अपनी वर्कबुक पे करना है और नीटली करना है। थैंक यू।